Hello and welcome to AWGIS. In this video, we will discuss answers of those questions that we had posted on our Telegram channel. The first question is, a successful democracy depends upon widespread interest and participation in politics, in which voting is an essential part. To deliberately refrain from taking such interest and from voting, it is a kind of implied anarchy. It is also to refuse one's political responsibility while enjoying the benefits of a free political society. Now the options given are, option A is duty to vote, option B is right to vote, option C is freedom to vote, option D is right to participate in politics. So option A is correct, duty to vote. Baki options galat kyun hai? Right to vote, it is not about any right, it is about duty of an individual in the democratic society. Freedom to vote iski baat yahan nahi ki gayi hai, and also the right to participate, ye option bhi galat hai. The second question is, the individual according to Rousseau puts his person and all his power in common under the supreme direction of general will, and in our corporate capacity we receive each member as an individual indivisible part of the whole. आगे क्वेश्चन में पूछा गया है कि इन द लाइट ऑफ अबव पैसेज द नेचर ऑफ जनरल विल इज बेस्ट डिस्क्राइब्ड एज. ऑप्शन ए इज द सम टोटल ऑफ प्राइवेट विल्स ऑफ द इंडिविजुअल. दिस कैन बी एन आंसर, इसको अभी होल्ड पर रखेंगे. ऑप्शन बी इज इट इज आर्टिकुलेटेड बाई इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द इंडिविजुअल्स. नो, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव की बात कहीं नहीं की गई है. ऑप्शन सी इज द कलेक्टिव गुड एज डिस्टिंक्ट फ्रॉम प्राइवेट विल ऑफ द पीपल. दिस कैन ऑल्सो बी एन आंसर, तो इसको भी होल्ड पर रखेंगे. एंड द लास्ट ऑप्शन डी इज द मटीरियल इंटरेस्ट ऑफ द कम्युनिटी. सो इसकी कहीं बात नहीं कही गई है. सो बिटवीन ए और सी में से विच ऑफ द ऑप्शन इज करेक्ट. सो सी ऑप्शन इज करेक्ट, बिकॉज कलेक्टिव गुड की यहाँ बात की गई है और यहाँ पर भी कॉमन अंडर द सुप्रीम डायरेक्शन ऑफ जनरल विल. तो ऑप्शन सी इज राइट आंसर इन दिस केस. The third question is, in a democratic society where a high degree of political maturity of the people obtains, the conflict between the will of the sovereign law-making body and the organized will of the people seldom occurs. मतलब इन दोनों में conflict बहुत कम time में बहुत कम बार होता है. So what does the above passage imply? Option A is, in a democracy force is main phenomenon in actual exercise of sovereignty. इसको भी अब एक बार hold पर रखेंगे. This can be an answer. In a mature democracy, force is to a great extent in the main phenomenon in the actual exercise of the sovereignty. This option is wrong because इसकी बात नहीं की गई है अभी. Option C is, in a mature democracy, use of force is irrelevant in the actual exercise of sovereignty. इसको भी एक बार hold पर रखेंगे. This can be an answer. Option D is, in a mature democracy, force is narrowed down to a marginal phenomenon in the actual exercise of sovereignty. This can also be an answer. So the first option is saying that force, and option C is saying no force, and option D is saying anything in between. मतलब force is narrowed down, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है, because conflict seldom occurs. So based on this, option D is the answer in this case. The fourth question is, consider the following A, B, C, D, E, F, G, H are standing in a row facing north. मैप में north कहाँ होता है? इन दिस डायरेक्शन. इंडिया में नॉर्थ है ऊपर की साइड में. इंडिया का मैप जो हम बनाते हैं उसमें नॉर्थ होता है ऊपर की साइड. तो आगे कहा गया है कि बी इज़ नॉट नेबर ऑफ जी, तो जी बी या फिर बी जी, ये दोनों ऑप्शन नहीं हो सकते. एफ इज इमीडिएट राइट टू जी, तो से
जी इज हियर, एफ इज इमीडिएट राइट टू जी, तो एफ हो गया यहाँ, एंड नेबर ऑफ ई, तो एफ के नेबर में इस साइड तो जी हो ही क्या है, तो इस साइड आएगा ई. जी इज नॉट एट द एक्सट्रीम एंड, सो ठीक है इसको होल्ड पे रखते हैं अभी. ए इज सिक्स्थ टू द राइट ऑफ ई, टू द लेफ्ट ऑफ ई, तो ई यहाँ पर, तो 1 2 3 4 5 6, तो 6 हो गया ए. एच इज सिक्स्थ टू द राइट ऑफ सी, तो एच अगर यहाँ पे भी माने तो 1 2 3 4 5 6, तो 6th यहाँ होगा सी. तो अब बी इज नॉट नेबर ऑफ जी, तो बी यहाँ नहीं, यहाँ आएगा, और यहाँ आएगा डी. तो बेस्ड ऑन दिस विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट इन रेस्पेक्ट ऑफ अबव, तो सी इज इमीडिएट लेफ्ट टू ए, सी इज राइट टू ए, तो ये ऑप्शन गलत हो गया. डी इज इमीडिएट नेबर ऑफ बी एंड एफ, बी डी इज इमीडिएट नेबर ऑफ बी बट नॉट ऑफ एफ, तो ये ऑप्शन भी गलत. जी इज द इमीडिएट राइट ऑफ डी, तो ये ऑप्शन सही है. एंड ऑप्शन डी इज ए एंड ई आर एट द एक्सट्रीम एंड्स, तो ई है यहाँ पर, तो ए एंड एच आर एट एक्सट्रीम एंड, तो ये ऑप्शन भी गलत. तो आंसर इज सी. द नेक्स्ट क्वेश्चन सेज द एवरेज रेनफॉल इन अ सिटी फॉर फर्स्ट 4 days वॉज रिकॉर्डेड टू बी 0.4 inch, द रेनफॉल ऑन द लास्ट 2 days वॉज इन द रेशियो ऑफ 4:4:3, द एवरेज ऑफ द 6 days वॉज 0.5 inch, वॉट वॉज द रेनफॉल ऑन द 5th day, सो फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ एंड सिक्स, इनका एवरेज कितना है 1 to 4 का 0.4 inch, एंड फिफ्थ एंड सिक्स का है 4:3 के रेशियो में, तो और टोटल 1 to 6 है 0.5 inch, तो 1 to 4 days का टोटल कितना हुआ 0.4 into 4 = 1.4 inch, और 6 दिन का टोटल कितना हुआ 0.5 into 6 = 3 inch. तो फिफ्थ और सिक्स्थ डे का टोटल हम निकाल सकते हैं इससे, 3 - 1.6, तो फिफ्थ एंड सिक्स डे का 3 - 1.6, तो ये आ गया 1.4 inch. अब हमें इस 1.4 को 4:3 के रेशियो में डिवाइड करना है, तो 4 + 3 का सम कितना हुआ 7, ठीक है, तो अब फिफ्थ डे का कितना आएगा 1.4 डिवाइड बाय 7 * 4, तो ये हुआ 0.2 * 8, 0.2 * 4 = 0.8 inch, तो सी इज द आंसर. अब यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट क्या हुआ, सपोज इस 1.4 को हम 7 parts में डिवाइड करते हैं, 0.2 0.2 0.2 0.2 0.2 1 2 3 4 5 0.2 0.2, इन 7 parts में डिवाइड किया, ये फोर पार्ट्स गए 5th day पे, और ये 3 parts गए 6th day पे. तो इसी टाइप से हम कहीं पर भी प्रोपोर्शन का रेशियो का क्वेश्चन सॉल्व करना हो तो उसको इस तरीके से सॉल्व करते हैं. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ 2-digit नंबर इज रिवर्स्ड, द लार्जेस्ट ऑफ द 2 numbers इज डिवाइडेड बाय द स्मॉलर वन, व्हाट इज द लार्जेस्ट पॉसिबल रिमाइंडर. तो दीज 2 numbers कैन बी 1 and 9, तो इस 91 हो गया इसका रिवर्स. इफ वी डिवाइड 91 by 19, we will get remainder as 15. Second number can be 2 and 9, so if we divide 92 by 29, we will get remainder as 5. Similarly 3 and 9 can be other numbers, so if we divide 39
If we divide 93 by 39, we will get 5 as remainder. If we if the number is 4 and 9, then we can divide. If we divide 94 by 49, we will get 45 as remainder. Similarly, 5 and 9 can be the another number. तो इसका रिवर्स कितना हो 95 59 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आएगा 36. इसी टाइप से इफ 6 एंड 9 इज द नंबर तो वी डिवाइड 96 बाय 69 वी विल गेट 27. तो बेस्ड ऑन दिस ऑप्शन दिस 4 एंड 9 इज प्रोवाइडिंग द लार्जेस्ट पॉसिबल रिमाइंडर. सो ऑप्शन डी इज करेक्ट इन दिस केस. The next question is the monthly income of X and Y are in the ratio of 4 and 3. If their income, if their monthly expenses are in the ratio of 3:2, expenses 3:2. Each saves rupees 6,000 per month. What is the total monthly income? So we can multiply this x and y into y by 100. So x or y ki income kitni hui 100 or 300 suppose, or unke expenses kitne hua 300 and 200 suppose. So saving kitni hui 100 aur yahan pe bhi 100. तो व्हेन एक्स के बारे में बात करते हैं, व्हेन एक्स इज सेविंग 100 रुपीज तो उसकी इनकम कितनी है 400. तो व्हेन एक्स की इनकम है 1 रुपीज तो उसकी इनकम एक्स की सेविंग है 1 रुपीज तो उसकी इनकम कितनी हुई 4 रुपीज. और जब उसकी सेविंग है 6,000 तो उसकी इनकम कितनी होगी 4 × 6,000 तो 24,000. ये हो गया x का. y के केस में उसकी सेविंग है 100 रुपीज तो उसकी इनकम है 300 और जब उसकी सेविंग है 1 रुपीज तो इनकम हो गई 300 बाय 100 तो ये आ गया 3 रुपीज. और जब उसकी सेविंग है 6,000 तो उसकी इनकम कितनी हुई 3 × 6 = 18,000. If we add this 24 and 18, तो उनकी total income कितनी हुई 42,000 rupees. तो option B is correct answer in this case. The next question is, this is a bit tricky one because इसमें आपको अपनी imagination का use करना पड़ेगा. तो the question is saying that two walls and a ceiling of a room meet at right angle at point P. So this is the one wall and another one is this wall and ye jo dotted mein dikhaya hua hai this is the ceiling. These are meeting at point P. ye point ho gaya P. A fly is in the air 1 meter from one wall. To suppose ek koi makhi hai that is is wall se 1 meter ki distance pe hai. ye ho gaya 1 meter. और फिर इट इज सेइंग दैट 8 मीटर फ्रॉम द अदर वॉल. ये जो वॉल है इससे 8 मीटर की डिस्टेंस पे एंड 9 मीटर फ्रॉम द पॉइंट पी. तो ये पॉइंट पी से 9 मीटर. हाउ मेनी मीटर्स इज द फ्लाई फ्रॉम द सीलिंग. तो मतलब जो ये सीलिंग है इससे डायरेक्ट सीधी डिस्टेंस ये हमें कैलकुलेट करनी है. अगर हम इस डायग्राम को हम ऊपर से देखें तो ये ऐसे बनेगा कि एक रेक्टेंगल टाइप होगा और ये डिस्टेंस हुई 1 मीटर, ये हुई 8 मीटर, ये हो गया फ्लाई. तो ये 8 है तो ये भी 8 मीटर होगा. तो फिर ये डिस्टेंस कितनी होगी पाइथागोरस थ्योरम 1 स्क्वायर प्लस 8 स्क्वायर
तो 8 का स्क्वायर 64, 1 प्लस 64 तो ये हो गया 1 रूट ऑफ 65। तो ये जो डिस्टेंस होगी ये वाली, दिस इज दैट, ये वाली डिस्टेंस यही है। तो ये डिस्टेंस कितनी हुई, रूट ऑफ 65। अब अगर इस डायग्राम को हम फ्रंट से देखें तो ये डिस्टेंस है रूट 65 और ये दी हुई है 9 मीटर और ये हो गया पी पॉइंट। तो हमें ये डिस्टेंस कैलकुलेट करनी है, जो ये डायरेक्ट डिस्टेंस होगी यहाँ से, ये वाली छत से डायरेक्ट डिस्टेंस। तो ये कितना होगा, पाइथागोरस थ्योरम, रूट ऑफ 9 स्क्वायर प्लस रूट ऑफ 65 का स्क्वायर, ये कितना होगा, 65 ही होगा, 81 स्क्वायर प्लस यहाँ पे माइनस आएगा, 81 स्क्वायर माइनस 65, 81 तो 9 का स्क्वायर, 81 माइनस 95, 65 तो ये आएगा रूट ऑफ 16, तो हो गया 4 मीटर। तो ए इज द आंसर इन दिस केस। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज देयर आर टू सर्टेन टू डिजिट नंबर्स, द डिफरेंस बिटवीन द नंबर्स एंड द वन ऑब्टेंड ऑन रिवर्सिंग इट इज ऑलवेज 27, हाउ मैनी सच मैक्सिमम टू डिजिट नंबर्स आर देयर, सपोज द टू डिजिट्स आर एक्स एंड वाई, तो टू डिजिट नंबर कैसे होगा, 10x प्लस वाई, और ऑन रिवर्सिंग द डिजिट्स ये होगा 10y प्लस एक्स। तो आगे बोला है कि द डिफरेंस बिटवीन दीज टू इज ऑलवेज 27, 10x माइनस 27, 10x माइनस वाई प्लस वाई माइनस 10y प्लस एक्स इक्वल्स टू 27, तो ये कितना हुआ, 9x माइनस वाई इक्वल्स टू 27, तो इट इज गिविंग एक्स माइनस वाई इक्वल्स टू 3। तो जो भी डिजिट हम चूज करें उनके बीच का डिफरेंस होना चाहिए 3। तो अगर हम चूज करते हैं 1 तो सेकेंड वाई कितना होगा, 4, तो 14, और इसका रिवर्स कितना होगा, 41, डिफरेंस कितना होगा, 27। सेकेंड 25, इसका रिवर्स 52, तो डिफरेंस 27। फिर 36, इसका डिफरेंस, इसका रिवर्स 63, और डिफरेंस 27। फिर फोर्थ नंबर हुआ 47, इसका रिवर्स 74, तो ये डिफरेंस भी 27। फिर 58 और 85, इसका रिवर्स ये हो गया 27। फिर 69, इसका रिवर्स 96, तो डिफरेंस हो गया 27। तो कितने डिजिट हुए हमारे पास, इस कितने नंबर्स हुए इस टाइप के, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, इनके रिवर्स करने पे भी यही आएगा, क्योंकि 14 का रिवर्स हो सकता है 41 और 41 का रिवर्स भी हो सकता है 41, तो दोनों को काउंट करेंगे तो ऐसे नंबर कितने हुए, 12। तो डी इज द आंसर, नन ऑफ द अबव। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज द टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स प्रिंटेड इफ अ बुक कंटेनिंग 150 पेजेस इज टू बी नंबर्ड फ्रॉम 1 to 150। तो 1 to 9 डिजिट होंगे, 1 to 9 पेज नंबर होंगे, उनमें डिजिट कितने होंगे, 9। फिर 10 to 99, इसमें डिजिट कितने, टोटल नंबर कितने होंगे, 90 इंटू 2, दो डिजिट है तो ये हो गया 180। और फिर 100 to 150, इसमें कितने नंबर हुए, 51 इंटू 3, क्योंकि तीन डिजिट है तो ये कितना हुआ, 51 इंटू 3 153। तो इफ वी एड ऑल दिस 3 तो हमें मिलेगा 9 9 3 12 1 8 16 3 42। तो बी इज द आंसर इन दिस केस। यू कैन जॉइन आर टेलीग्राम चैनल @edubridge_IAS टू गेट टू अटेम्प्ट डेली क्विज, टू गेट द PDF ऑफ आर अदर डिस्कशंस, एंड ऑल्सो टू रिमेन अपडेटेड विद आर रेगुलर अपडेट्स। थैंक यू वेरी मच।